देखिए दोस्तों, जिसका भी एग्ज़ाम अभी नहीं हुआ है बेल्ट 1 डीओ का एग्ज़ाम होने वाला है, तो सबसे पहले आप डेमो प्रैक्टिस कर लें, सबसे बढ़िया। ठीक है, डेमो में आपको जो है किस तरह का जो वर्ड है वहाँ पे हिंदी इंग्लिश में पूछा जाएगा वो आपको मिल जाएगा। ठीक है, और सीबीटी जो है आपको पता चल जाए किस टाइप का क्वेश्चन आता है। ठीक है, और वहाँ पे जो बहुत सारे एग्ज़ाम देते हैं स्टूडेंट, वहाँ पे थोड़ा आपको दिक्कत होता है तो आप साइबर कैफ़े में प्रैक्टिस कर सकते हैं, जिससे आपको वो दूर हो जाएगा। मैं अपना पर्सनल मैं वही चीज़ ट्राई किया था। ठीक है, तो ये भी आप ट्राई कर सकते हैं एक बार। ठीक है, और फ्रेंड्स जो है आप जो है ना और फ्रेंड्स आप जो जब टाइपिंग दीजिएगा तो आपका ध्यान सिर्फ मॉनिटर पे होना चाहिए, आगे पीछे इधर उधर नहीं होना चाहिए, क्योंकि उससे आपका जो है कॉन्फिडेंस लेवल घट सकता है। ठीक है,